Now let's start with the modification of adventitious roots for support. And we discussed this modification under four categories. So let's write those four categories. The four categories of the modification of adventitious roots for support is, number one, prop roots. Prop roots ko aur kya bolte hain, they are also known as pillar roots, jisko hum dekhenge ki kyun pillar roots kaha jata hai inko. The second category is stilt root, which is also known as brace root. ठीक है, स्टिल रूट और द ब्रेस रूट्स. थर्ड कैटेगरी इज क्लिंगिंग रूट. एंड द फोर्थ कैटेगरी इज होस्टोरियल रूट्स विच आर ऑल्सो नोन एज सकिंग रूट और द पैरासिटिक रूट. सो वी विल डिस्कस ईच वन बाय वन. फर्स्ट इज प्रॉप रूट. प्रॉप रूट्स या पिलर रूट्स जनरली आपको ये दिखता है बनाइन ट्री जिसका कि बोटेनिकल नेम होता है फाइकस बेंगालेंसिस. ठीक है, फाइकस बेंगालेंसिस, दिस इज द बनाइन ट्री. Let's see one structure. Suppose this is the banyan tree. This is the main trunk, and from the main trunk, these horizontal branches arises, and from these horizontal branches, other branches arises. This is the crown of the tree. ठीक है? So from these horizontal branches, prop roots, they arise from these horizontal branches. These are the horizontal branches. ठीक है, and from these horizontal branches, these roots are arises. ठीक है, these roots, they arise from these horizontal branches. तो these are the prop roots. ठीक है, और these root, they have, मैं इसको तरीके से डिफरेंट कलर से ड्रॉ करती हूँ. दे आर द प्रॉप रूट्स एंड दे हैव रूट कैप प्रेजेंट एट देयर टिप. ठीक है, ये जो प्रॉप रूट्स होते हैं इनमें रूट कैप्स प्रेजेंट होता है उनके टिप पे इस तरीके से. सो दीज आर प्रॉप रूट्स एंड दीज आर द रूट कैप प्रेजेंट एट द टिप ऑफ द प्रॉप रूट. ये प्रॉप रूट जब यंग स्टेज में होते हैं देन दे हैव द एबिलिटी टू absorb moisture, absorb water from the atmosphere. So you can say that these prop roots, they are hygroscopic in nature. Hygroscopic मतलब क्या होगा? Hygroscopic is the ability, being hygroscopic means the ability of absorbing water or moisture. है, so they are hygroscopic in nature in young condition, when they are in young stage, right? And they also have root cap at their tip. अब लेकिन ये जो prop roots हैं, ये इस तरह से air में ही नहीं hang करते रहेंगे. They will grow, they will touch the ground. इस तरह से मैं grow दिखाती हूँ. They will grow and touch the ground. इस तरीके से ground में touch करेंगे ये. This is the ground surface, है ना? और यहाँ पे फिर they will form their roots इस तरीके से. And like this, in this way, they will provide support to the plant. बनाइन ट्री क्या होता है? बहुत बड़ा ट्री होता है, इसके कई सारी ब्रांचेज होती है, चारों तरफ ब्रांचेज फैली होती हैं. सो टू प्रोवाइड द सपोर्ट टू द प्लांट, टू द ट्री, जो हॉरिजेंटल ब्रांचेज हैं, इनसे बहुत सारे, ये मैंने यहाँ पे एक एक प्रॉप रूट दिखाया है दोनों ब्रांच से, लेकिन बहुत सारे ब्रांचेज निकलेंगे और वो ब्रांचेज जो बहुत सारे प्रॉप रूट्स निकलेंगे एंड दीज प्रॉप रूट्स विल एंटर द ग्राउंड. दे विल गिव राइज द रूट्स एंड इन दिस वे दे विल गिव सपोर्ट टू द ट्री. ठीक है, एंड दिस इज ड्यू टू दिस पिलर लाइक फॉर्मेशन. दे आर ऑल्सो नोन एज द पिलर रूट्स. इन पिलर लाइक स्ट्रक्चर ये फॉर्म कर रहे हैं, आप देख रहे हो. जैसे किसी बड़ी बिल्डिंग को सपोर्ट देने के लिए क्या होता है, पिलर्स बनाए जाते हैं ना, उसी तरीके से दे फॉर्म अ पिलर लाइक स्ट्रक्चर. दैट्स वाई दे आर नोन एज द पिलर
roots also. ठीक है, तो इनका एक important feature क्या है? First तो they are hygroscopic when they are in young stage and they have the root cap. ठीक है, and they are, you can see which type of roots they are. They are aerial roots. These roots are present above the ground. So the prop roots are aerial roots also. ठीक है, aerial roots. अब ये जो इन एक इंडियन बोटेनिकल गार्डन, इट इज प्रेजेंट एट कोलकाता इन शिवपुर, वहां पे एक बहुत बड़ा बनायन ट्री प्रेजेंट है. ठीक है, उसका जो इट इज प्रेजेंट एट इंडियन बोटेनिकल गार्डन शिवपुर कोलकाता. The largest benign tree is present there. जिसका largest benign tree is present there. Whose circumference, जिसका circumference आप देखोगे, is 404 meter and it consists of 1775 prop roots. इसमें इतने सारे prop roots पड़े हैं and it covers the area of around 5.2 acre. इतना बड़ा एरिया जो है ये कवर कर रहा है. आप सोच सकते हो कि कितना बड़ा बनायन ट्री होगा, है ना. नेक्स्ट टाइप ऑफ रूट इज स्टिल्ड और ब्रेस रूट. द अंदर रूट विच इज मॉडिफाइड, विच शोज द मॉडिफिकेशन फॉर द सपोर्ट, इज स्टिल्ड और द ब्रेस रूट्स. सो दीज रूट्स आर बेसिकली, हमें वी कैन सी सच टाइप ऑफ रूट्स इन केस ऑफ शुगर केन. सुगर केन का बोटेनिकल नेम क्या होता है? सैकरम ऑफिसिनेरम. ऑफिसिनेरम, ठीक है, एंड दे आर ऑल्सो प्रेजेंट इन मेज. द बोटेनिकल नेम ऑफ मेज इज जिया मेज, राइट. सो these stilt or brace roots, they are present in sacrum and office maze. isme kya hota hai, only they have only a main stem present. suppose main yahan pe ek example aapko dikha rahi hu sugar cane ka. sugar cane mein kya hota hai, it has only the main stem present. theek hai, isme kya hua, lateral branches absent hoti hain. now this main stem, it is divided into many nodes and internodes. bahut sare nodes aur internodes mein ye divided hai. ठीक है, सो दिस इज द मेन स्टेम ऑफ द शुगर केन. अब इसकी जो लोअर ब्रांचेज होते हैं, लोअर नोड्स होते हैं, दीज आर द नोड्स एंड द स्पेस बिटवीन टू नोड्स, दे आर नोन एज द इंटर नोड्स. ठीक है, नाउ फ्रॉम द लोअर नोड्स मेनी ऑब्लिक रूट अराइजेस. ठीक है, यहां पे फ्रॉम दीज लोअर नोड्स मेनी ऑब्लिक रूट्स अराइज एंड दे विल एंटर इन टू द ग्राउंड. तो इस तरीके से आप देखोगे, इन दिस वे दे फॉर्म, दे विल अराइज इन अ वर्ल्ड लाइक स्ट्रक्चर. ठीक है, अब यहां से मैं दिखा रही हूं, तो इस तरीके से बहुत सारी स्टिल्ट रूट्स अराइज होंगी, फॉर्मिंग अ वर्ल्ड. ठीक है, पूरे शुगर केन आपने देखा होगा, शुगर केन की जो स्टेम होती है उसके चारों ओर आप देखोगे छोटे छोटे स्टिल्ट रूट्स निकले होते हैं. आप ध्यान देना, एंड बेसिकली स्पेशली एट द लोअर नोड्स, नॉट ऑल द नोड्स, जो लोअर नोड होंगे, जो ग्राउंड सर्फेस के जस्ट पास के जो नोड्स होते हैं वहां पे ये स्टिल्ट रूट्स रहेंगे. अब ये स्टिल्ट रूट, दे विल अराइज, दीज आर द स्टिल्ट रूट्स एंड दे अराइज ऑब्लिकली. ठीक है, ये ऑब्लिकली अराइज होते हैं. ठीक है, दे विल एंटर इन टू द ग्राउंड, दे विल टच द ग्राउंड सर्फेस, एंटर इन टू द ग्राउंड सर्फेस, फिर वहां पे क्या होगा, ये इस तरीके से रूट्स फॉर्म करेंगे जस्ट टू प्रोवाइड द सपोर्ट दिस शुगर केन प्लांट. बहुत टॉल प्लांट होता है बट इट हैज नो एनी लेटरल ब्रांचेस, तो जरा भी तेज हवा चलेगी तो शुगर केन का प्लांट गिर सकता है ना, इट कैन फॉल डाउन. तो जस्ट टू प्रोटेक्ट इट फ्रॉम एनी डैमेज, जस्ट टू गिव द सपोर्ट, ठीक है, टू स्टैंड इरेक्ट इन द सॉइल सर्फेस, टू स्टैंड इरेक्ट ऑन द ग्राउंड, दीज स्टिल्ट रूट्स दे अराइज फ्रॉम द
lower nodes of the main stem, and it will give rise to the roots there, and in this way they provide the support to the plants. These stilt roots, in case of pandanus, humne ek pandanus ka example dekha hai. In case of pandanus, yahan pe kya hota hai? Multiple stilt roots pade rehte hain. Yahan pe jo stilt roots hote hain, in those stilt roots, multiple root caps are present. In stilt root is found, theek hai? Multiple root caps are found in stilt roots in case of pandanus. Now, अगर हम डिफरेंस देखें दोनों के बीच में इन प्रॉप रूट एंड इन स्टिल्ट रूट, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन बोथ दोज टू? इसमें आप देख रहे हो जो प्रॉप रूट है इट इज ग्रोइंग वर्टिकली डाउनवर्ड, है ना? तो इसकी जो ग्रोथ है, द ग्रोथ ऑफ दिस प्रॉप रूट इट इज वर्टिकली डाउनवर्ड, ठीक है? प्रॉप रूट जो होता है इट ग्रोज वर्टिकली डाउनवर्ड, ठीक है? जबकि हेयर इन दिस केस द स्टिल्ट रूट्स दे ग्रो ऑब्लिकली. सेकेंड इज दैट दीज रूट्स, दीज प्रॉप रूट्स, दे आर हाइग्रोस्कोपिक व्हेन दे आर यंग, इन यंग कंडीशन, यंग स्टेज, बट स्टिल्ट रूट्स आर, दे आर नॉट हाइग्रोस्कोपिक, देर इज नो हाइग्रोस्कोपिक नेचर इज प्रेजेंट, नो वॉटर एब्जॉर्प्शन इज देयर, ठीक है? उसके अलावा वन मोर इंपॉर्टेंट इज दैट दीज रूट्स दे अराइज फ्रॉम द हॉरिजेंटल ब्रांचेस. ये कहां से? हॉरिजेंटल ब्रांचेस अराइज हो रहे हैं, बट स्टिल्ट रूट्स दे आर अराइजिंग फ्रॉम द लोअर नोड्स. दिस इज द डिफरेंस बिटवीन दीज टू टाइप्स ऑफ द रूट. द थर्ड टाइप ऑफ द रूट इज क्लिंगिंग रूट. क्लिंगिंग रूट जनरली उन प्लांट्स में प्रेजेंट होते हैं जिनमें की वीक स्टेम प्रेजेंट होते हैं, ठीक है? क्लिंगिंग रूट कहां पे आएंगे? जनरली यू विल गेट दीज क्लिंगिंग रूट्स इन द प्लांट्स हैविंग वीक स्टेम. प्लांट्स विद वीक स्टेम यू विल गेट सच टाइप ऑफ क्लिंगिंग रूट देयर, ठीक है? एंड दे हेल्प द प्लांट टू क्लाइम और क्लिंग टू सपोर्ट, ठीक है? दे हेल्प प्लांट टू क्लाइम और टू क्लिंग टू द सपोर्ट. अब ये जो क्लिंगिंग रूट होते हैं दे कैन बी अराइज फ्रॉम द नोड्स, दे कैन अराइज फ्रॉम द इंटर नोड्स, और दे कैन अराइज फ्रॉम बोथ द नोड्स एंड द इंटर नोड्स इन एनी प्लांट. कुछ प्लांट्स में क्या होंगे? दे विल अराइज फ्रॉम नोड्स, ठीक है? क्लिंगिंग रूट्स कुछ प्लांट्स में दे विल अराइज फ्रॉम नोड्स, फॉर एग्जाम्पल इन बीटल, टिकोमा. देर आर सर्टन प्लांट्स वेयर दे विल अराइज फ्रॉम इंटर नोड्स, ठीक है? देर आर सर्टन प्लांट्स वेयर दे विल अराइज फ्रॉम इंटर नोड, फॉर एग्जाम्पल फाइकस. एंड देर आर सर्टन प्लांट्स वेयर दे अराइज फ्रॉम बोथ नोड्स एंड द इंटर नोड, फॉर एग्जाम्पल इन आईवी. अब ये क्या होता है? ये जो क्लिंगिंग रूट्स होते हैं दे विल एंटर इन साइड द होस्ट प्लांट, दे विल एंटर इन साइड द प्लांट सॉरी एंड गेट फिक्स्ड इंटरनली विद द हेल्प ऑफ समटाइम्स क्लॉ, समटाइम्स बाय विद द हेल्प ऑफ स्टर्मिनल स्वेलिंग, और समटाइम्स बाय सिक्रेटिंग स्टिकी जूसेस. जो क्लिंगिंग रूट्स होते हैं, एक एग्जाम्पल आपको बहुत अच्छा एग्जाम्पल है क्लिंगिंग रूट का, आपके घरों में आपने देखा होगा मनी प्लांट के केस में. मनी प्लांट विच इज बोटेनिकल, द मनी प्लांट, द बोटेनिकल नेम ऑफ मनी प्लांट इज पोथोस. एक स्ट्रक्चर हम देखते हैं मनी प्लांट का. हेयर इज द मनी प्लांट, दिस इज द वीक स्टेम ऑफ द मनी प्लांट विच कंसिस्ट ऑफ मैनी लीव्स. सपोज दीज आर द लीव्स. अब यहां पे क्या हो रहा है? कई सारे यू विल सी मैनी, दीज आर द क्लिंगिंग रूट्स अराइजेस फ्रॉम द प्लांट्स, ठीक है? ये क्लिंगिंग रूट अराइज हो रहे हैं. नाउ दिस क्लिंगिंग रूट एंटर्स द प्लांट एंड गेट फिक्स्ड विद द हेल्प ऑफ, ये क्लिंगिंग रूट यहां से निकले, मतलब ये इसका वीक स्टेम है, दीज आर द वीक स्टेम. तो टू स्टैंड इरेक्ट दे नीड सपोर्ट, तो सपोर्ट के लिए इन्होंने क्या किया? दे गिव राइज दीज क्लिंगिंग रूट्स. अब ये क्लिंगिंग रूट्स जो है किसी दूसरे प्लांट से सपोर्ट, प्लांट पे जाके अटैच हो जाएंगे विद द हेल्प ऑफ, ये हुक लाइक स्ट्रक्चर फॉर्म करते हैं या क्लॉज बनाते हैं, क्लॉज विद द हेल्प ऑफ क्लॉज, या टर्मिनल स्वेलिंग, मतलब इनके
यहां पे इस तरह से स्वेलिंग हो जाएगी, या समटाइम्स दे विल सिक्रीट सम स्टिकी जूसेस. तो इस तरीके से दिस क्लिंगिंग रूट दे विल अटैच टू द प्लांट. सो दीज आर द ऑब्लिकली डिस्पोज्ड एडवेंटिशियस रूट. ये जो क्लिंगिंग रूट है आप देख रहे हो, दे आर दीज आर ऑब्लिकली डिस्पोज्ड. दीज क्लिंगिंग रूट दे आर ऑब्लिकली डिस्पोज्ड एडवेंटिशियस रूट्स. राइट, दीज क्लिंगिंग रूट्स दे आर ऑब्लिकली डिस्पोज्ड एडवेंटिशियस रूट्स. और मैंने बताया जैसे कि बाय विद द हेल्प ऑफ क्लॉज और विद द हेल्प ऑफ ये जो है दे विल अटैच विद द हेल्प ऑफ क्लॉज और समटाइम्स विद द हेल्प ऑफ टर्मिनल स्वेलिंग और समटाइम्स विद द हेल्प ऑफ सिक्रीटिंग स्टिकी जूसेस. By secreting sticking juices, they will attach with the host plant. Last type of the root for the support is hostorial roots, which are also known as parasitic root. Parasitic root भी कहते हैं इनको, ठीक है? Hostorial roots और parasitic roots, और they are also known as the sucking root, ठीक है? और सकिंग रूट्स. तो ये रूट्स जो होते हैं दे आर प्रेजेंट इन पैरासाइट्स. पैरासाइट्स फॉर एग्जांपल, एक एग्जांपल पैरासाइट का आपने बहुत कॉमनली देखा होगा, कस्क्यूटा. डॉडर बोलते हैं, डॉडर प्लांट, कस्क्यूटा और डॉडर प्लांट. इट इज अ टोटल स्टेम पैरासाइट, टोटल स्टेम पैरासाइट. आपने कई बार जिजिफस, जो बेर के पेड़ होते हैं ना बेरीज के, या फिर ऑन द ट्रीज ऑफ डुरांता एकेशिया, इन पेड़ों पे येलो कलर के फाइन एकदम फाइबर लाइक ग्रोथ देखी होगी आपने. चारों तरफ पेड़ के ऐसे पूरा घिरा रहता है पेड़, चारों तरफ ये कवर्ड रहते हैं, नेट एकदम एक नेटवर्क, एक नेट लाइक स्ट्रक्चर फॉर्म कर देंगे पेड़ के चारों ओर, ठीक है, कवर कर देते हैं. सो दीज फाइन येलोइश स्ट्रक्चर दे आर कस्क्यूटा. एकदम रिबन लाइक, एकदम फाइबर लाइक स्ट्रक्चर होता है कस्क्यूटा का, ठीक है. तो सपोज एक स्ट्रक्चर मैं यहां ड्रॉ कर रही हूं, ये कोई होस्ट प्लांट है, दिस इज द होस्ट प्लांट, और इस होस्ट प्लांट के चारों ओर दिस कस्क्यूटा इट इज लाइक दिस. आपको इस तरीके से ये लिपटा हुआ दिखता है प्लांट्स के चारों ओर, ठीक है, लाइक दिस. और आपको यहां पे दिखेगा कि दे विल थोड़ा सा आपको इस तरीके से सकिंग रूट्स दिखेंगे, दीज आर द सकिंग रूट्स. ये जो है दिस सकिंग रूट, दिस इज द होस्ट प्लांट. ये क्या है, ये होस्ट प्लांट है, और होस्ट प्लांट के चारों ओर दीज आर द कस्क्यूटा रूट. कस्क्यूटा का जो स्टेम होता है इसमें इट इज येलो कलर, येलो इन कलर, एंड इट डज नॉट हैव एनी, मतलब इट इज नॉन ग्रीन इन कलर. जो स्टेम होगी कस्क्यूटा स्टेम जो होता है इट इज नॉन ग्रीन, वीक स्टेम होता है, एंड इसके जो लीव्स होती हैं, लीव्स आर वेरी स्मॉल, बहुत स्मॉल होंगे, एंड येलो दे आर इन द फॉर्म ऑफ येलोइश स्केल, ठीक है. तो अब आप देख रहे हो कि इसमें क्लोरोप्लास्ट नहीं प्रेजेंट है, इट मींस कि दे आर नॉट कैपेबल ऑफ मेकिंग देयर ओन फूड. सो व्हाट दे डू, दे सेंड आउट देयर होस्टोरिया, दे सेंड आउट द होस्टोरियल रूट और द सकिंग रूट इनसाइड द होस्ट बॉडी, और वो उसको होस्ट बॉडी के वैस्कुलर स्ट्रैंड्स तक भेजेंगे. वैस्कुलर स्ट्रैंड्स में क्या होता है, जाइलम और फ्लोएम होते हैं, और वैस्कुलर स्ट्रैंड से सकिंग रूट क्या करेगा, वाटर और मिनरल, वाटर मिनरल एंड फूड को डिराइव कर करके अपना नरिशमेंट करता है, ठीक है. तो हम एक स्ट्रक्चर देखते हैं, सपोज जहां से सकिंग रूट है इसका एक डिटेल स्ट्रक्चर देखते हैं. दिस इज द होस्ट प्लांट, दिस इज द कस्क्यूटा,
का ये स्टेम है. अब और ये जो स्टेम तो ये कस्क्यूटा का स्टेम है एंड इट इज अटैच्ड विद द होस्ट प्लांट. ये होस्ट प्लांट का दिस इज द टीएस ऑफ अ होस्ट प्लांट विद कस्क्यूटा स्टेम. अब ये दिस इज द वेस्कुलर स्ट्रैंड. सपोज यहां पे अंदर क्या है, वेस्कुलर स्ट्रैंड प्रेजेंट है. अब इस वेस्कुलर स्ट्रैंड में क्या है, जाइलम भी प्रेजेंट है और फ्लोएम भी प्रेजेंट है. सपोज दिस इज जाइलम एंड यहां पे फ्लोएम. ठीक है, तो अब ये क्या करेगा, इट विल गिव राइज टू इट्स होस्टोरियल रूट और सकिंग रूट इनसाइड द होस्ट प्लांट इस तरीके से. और उसको कहां तक भेजेगा, इट सेंस टू सेंस दिस होस्टोरियल रूट टू द वेस्कुलर स्ट्रैंड ऑफ द होस्ट प्लांट. दिस इज द कस्क्यूटा स्टेम. ठीक है, दिस इज द सकिंग रूट. सकिंग रूट या फिर होस्टोरियल रूट आप कुछ भी लिख सकते हैं इसको. एंड दिस इज द वेस्कुलर स्ट्रैंड ऑफ होस्ट प्लांट. ठीक है, तो ये क्या करेगा, अपने सकिंग रूट को होस्ट प्लांट के अंदर भेजेगा. ठीक है, इट सेंस इट टू द वेस्कुलर स्ट्रैंड ऑफ होस्ट प्लांट. यहां से यहां पे जाइलम और फ्लोएम में, इन जाइलम फ्लोएम से इट विल अब्सॉर्ब, इट विल टेक वाटर मिनरल एंड फूड रेडीमेड फूड एंड इन दिस वे इट विल डिराइव इट्स न्यूट्रिशन, इट विल प्रोवाइड इट्स न्यूट्रिशन टू इट्सेल्फ. सो सच टाइप ऑफ रूट्स आर नोन एज द होस्टोरियल रूट्स एंड पैरासिटिक रूट. इनके जो होस्ट प्लांट होते हैं, द होस्ट प्लांट में भी, होस्ट प्लांट्स में भी कौन कौन से हो सकते हैं, जिजीफस होता है, इट मे बी अकेशिया, इट मे बी डुरांता, क्लेरोडोंड्रान, सो मेनी एग्जाम्पल्स आर देयर. सो दिस इज ऑल अबाउट द एडवेंटिशियस मॉडिफिकेशन ऑफ एडवेंटिशियस रूट फॉर सपोर्ट. नेक्स्ट इज द मॉडिफिकेशन ऑफ एडवेंटिशियस रूट्स फॉर स्पेशल फंक्शंस. लेट्स सी हाउ मेनी मॉडिफिकेशंस आर देयर प्रेजेंट विच वी हैव टू डिस्कस. सो देयर आर, वी विल डिस्कस दिस मॉडिफिकेशन इन सिक्स कैटेगरीज. And these six categories are as follows. First is the epiphytic root. Epiphytic roots are also known as aerial roots. Second category is assimilatory root. एसिमिलिट्री रूट को और क्या बोलते हैं, फोटोसिंथेटिक रूट, पीएस स्टैंड फॉर फोटोसिंथेटिक रूट. थर्ड रूट इज फ्लोटिंग रूट. थर्ड टाइप ऑफ मॉडिफिकेशन इज फ्लोटिंग रूट. फोर्थ मॉडिफिकेशन इज कॉन्ट्रेक्टाइल रूट. कॉन्ट्रेक्टाइल रूट, देन लीफ रूट and reproductive adventitious root. Reproductive adventitious root, right? So these are the six modifications. Epiphytic roots. Epiphytic roots ko aerial roots bhi kehte hain because they are present above the ground. Epiphytes, basically epiphytic roots hote kahan hain? Epiphytic roots jo hote hain, they are present in epiphytic plants. What are epiphytes? Epiphytes are those plants which grow on the other plant for the space. Epiphytes जो होते हैं ये वो plants होते हैं जो दूसरे plants पे सिर्फ और सिर्फ space के लिए grow करते हैं. They do not derive any nourishment from those plants because they are already green. So they are capable of making their own food. So epiphytes जो होते हैं, epiphytes are the plants which grow on the other plants only for space. So these are the epiphyte plants. अब ये जो होते हैं, they are the green plants. They are the green body. तो it means कि they are photosynthetic plants. They can synthesize their own food, but they grow on the other plants just for
place for space and that's why they are also known as space parasites. ठीक है, they are also known as space parasites, right? अब ये जो है, ये this is the host plant, ये host plant पे ये epiphytic plant grow कर रहे हैं. They attach these epiphytic plants attach with the host plant with the help of the clinging root. तो attachment के लिए host plant पे attachment के लिए इनमें क्या होता है? They have the clinging roots. So these are the clinging roots for attachment. So this is the clinging root. And this clinging root is here for the attachment. इसके अलावा now अब जो है ये जो plants other plant पे grow कर रहे हैं तो how do they derive minerals? Minerals कहाँ से इनको मिलेंगे? And how do they get water? तो और the moisture. So moisture के लिए क्या होता है? Moisture derive करने के लिए there are special type of the roots arises from these plants and these roots are known as the epiphytic roots. ये जो हैं epiphytic roots हैं जिनको कि aerial roots कहते हैं. These are epiphytic roots. ये जो हैं they epiphytic roots they derive from the epiphyte and these root what is their function? These roots they absorb moisture or water from the atmosphere. ठीक है, so it means कि epiphytic roots क्या होते हैं? They are hygroscopic in nature. तो epiphytic root क्या होंगे? They will be hygroscopic in nature. ठीक है, ये hygroscopic होंगे nature में. Now there are one more type of the structure root is present which helps in absorbing, which helps in deriving the minerals from the debris accumulated over the host plant. Host plant के ऊपर जो debris accumulate होता है उसमें minerals होते हैं. So ये जो epiphytic plant है इन host plant पे जो debris accumulate होगा, debris जो accumulate होता है over host plant, from these debris, these absorbing roots, these are the yellow color root जो मैंने यहाँ पे draw किया है, these yellow color roots are the absorbing roots. तो ये absorbing roots जो हैं, they will absorb the minerals from the debris accumulated over the host plant. ठीक है, तो absorbing root का काम क्या होता है? What is the function of absorbing root? Absorb minerals from debris accumulated over the host plant. ठीक है, over the host plant. तो इस तरीके से आप देख रहे हो कि there are three types of the roots present in epiphytic plants and this is the structure. मैंने ये जो example लिया है, this is the example of an epiphytic plant, that is the venda. अब ये जो epiphytic roots होते हैं ना, these epiphytic roots, they are generally these epiphytic roots, they consist of a special type of tissue, that is the velamen tissue. ठीक है, velamen tissue water absorption के लिए they consist of a special type of tissue in epiphytic roots. A special type of tissue is present and that special type of tissue is known as velamen tissue. Velamen tissue क्या होता है? Velamen tissue is basically these are the dead and spongy tissue. ये dead होते हैं and they are spongy tissues and they are the modification of epidermis. These tissues they are modification of epidermis. ठीक है, velamen tissue क्या होते हैं? They are modification of epidermis. Generally epidermis आपको पता है कि it is single layered, है ना? Generally epidermis क्या होता है? Single layered होते हैं. But in case of velamen tissue, multi-layered epidermis are present. मतलब epidermis तो बहुत सारे present होंगे, but each layer of the epidermis is multi-layered. ठीक है? So in case of velamen tissue, multi-layered epidermis are present. Multi-layered epidermis are present. So,
दिस इज अबाउट द एपिफिटिक रूट और एरियल रूट विच इज प्रेजेंट. हमने जो एग्जाम्पल लिया विच इज प्रेजेंट इन द वेंडा. नेक्स्ट टाइप ऑफ द रूट इज एसिमिलेटरी रूट. एसिमिलेटरी रूट को और क्या बोलते हैं? एसिमिलेटरी रूट इज ऑल्सो नोन एज द एसिमिलेटरी रूट इज ऑल्सो नोन एज फोटोसिंथेटिक रूट. नेक्स्ट टाइप ऑफ रूट इज एसिमिलेटरी रूट, जिसको कि और क्या बोलते हैं? फोटोसिंथेटिक रूट. फोटोसिंथेटिक रूट क्यों बोलते हैं? बिकॉज दीज रूट्स दे कंटेन क्लोरोफिल. ठीक है, दीज रूट्स दे कंटेन, इनमें क्या होगा? क्लोरोफिल प्रेजेंट होगा. इन रूट्स में क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से रूट्स क्या होंगे? रूट्स जो होंगे दे विल बी ग्रीन एंड दे आर कैपेबल ऑफ मेकिंग फूड. ठीक है, ये फूड बनाने के लिए कैपेबल होंगे. सो सच टाइप ऑफ रूट्स आर नोन एज एसिमिलेटरी रूट्स. फॉर एग्जाम्पल दे आर प्रेजेंट इन ट्रापा. ट्रापा इज अ वॉटर प्लांट. ठीक है, ट्रापा जो होता है इट इज अ वॉटर प्लांट. इसमें कई सारे एडवेंटिशियस रूट्स होंगे. सम रूट विल फंक्शन एज द नॉर्मल एडवेंटिशियस रूट एंड सम विल photosynthesize because they are green, accumulate food, become swollen and form the fruit, water plant. Second type of assimilatory fruit is tenospora, which is woody climber. Tenospora, it is also consists assimilatory food, assimilatory root, which is a woody climber. ठीक है, tenospora आपने देखा, it is a water plant. Tenospora is a woody climber. And third is a tenophyllum. Third type of the plant is a tenophyllum, where the assimilatory root is present and it is an epiphyte, epiphytic plant. ठीक है, it is an epiphyte. Third type of root modification is floating root. Third is, this is second type, assimilatory root. Third type is floating root. And then the fourth type is contractile root. हम एक एक करके भी देखेंगे सारा. Floating root. Generally, this type of root is present in aquatic plant. ठीक है, ये floating root जो होता है it is present in aquatic plant. Aquatic plant, for example, this floating root is found in Jassia. Jassia. Jassia is also known as Ludwigia, right? इसमें क्या होता है? Jassia में जो adventitious roots होते हैं, हर node पे कई सारे adventitious roots होंगे. Suppose this is the plant of the Jassia. This is a stem. Stem के यहाँ पे ये node है, ठीक है? Nodes पे कई सारे adventitious roots रहेंगे, ठीक है? But few adventitious roots जो होते हैं, they will store air. Air stores करके क्या करेंगे? They will be inflated. तो air store करने के बाद some roots they will be inflated like this. इस तरीके से. तो इस तरीके से these roots they will be inflated and they help in floating. So this is the plant of a Jassia plant. Structure of a Jassia plant. So these are the floating roots. ये floating roots कैसे बनते हैं? They will store air. ये जो है normal, these are the normal adventitious root. ठीक है, they are the normal adventitious roots. Out of these normal adventitious roots, some roots they will store air. They will become they will be inflated and helps in the floating of the plant. Next type of root is the contractile root. Contractile roots are basically, these are the underground roots. यहाँ पे आप देख रहे हो this floating root, they are the above ground root. They are present above the surface of the water, है ना? ये जो है they are present above the surface of the water. But contractile roots क्या होते हैं? They are underground roots and connected with
they are underground roots and attached with underground stem. Underground swollen stem. ठीक है, swollen stem. इनका काम क्या करना, इनका मेन फंक्शन इज हेयर इज टू दे आर मेंट फॉर कीपिंग द स्टोरेज स्टेम इन एट अ प्रॉपर डेप्थ इन साइड द सॉइल सर्फेस. ठीक है, इनका जो मेन काम होता है कॉन्ट्रेक्टाइल का इज टू कीप द स्टोरेज स्टेम एट अ प्रॉपर डेप्थ इन द सॉइल सर्फेस. सॉइल, लेट्स सी, सपोज मैंने बताया जैसे कि अंडरग्राउंड स्टेम है, दिस इज द अंडरग्राउंड स्टेम, दिस इज द फोलियर सॉइल सरफेस में, तो इसमें क्या होंगे बहुत सारे इस तरीके से, यू विल सी दीज कॉन्ट्रेक्टाइल रूट्स आर प्रेजेंट. अब क्या होगा, जैसे जैसे इसका ग्रोथ होगा, दिस इज द स्वॉलन स्टेम एंड दीज आर द कॉन्ट्रेक्टाइल रूट. अब जैसे जैसे इस स्टेम की ग्रोथ होती है ना, अंडरग्राउंड स्टेम की ग्रोथ होगी, इट विल रीच टूअर्ड्स द सरफेस ऑफ टूअर्ड्स द सॉयल सरफेस. सॉयल सरफेस की ओर जाएगा और सॉयल सरफेस से बाहर निकलने की कोशिश करेगा, तो उस समय ये कॉन्ट्रेक्टाइल रूट क्या करेंगे, दे विल कॉन्ट्रैक्ट, दे विल सो कॉन्ट्रैक्शन, और कॉन्ट्रैक्शन सो करने के साथ ही वो इसको नीचे की ओर खींचेंगे. इस रूट, ये जो अंडरग्राउंड स्वॉलन स्टेम है, जब ये इसमें ग्रोथ होगी तो ये स्टेम क्या होगा, इट विल ट्राई टू कम अप फ्रॉम द सॉइल सर्फेस. लेकिन वट इज द फंक्शन ऑफ दिस कॉन्ट्रेक्टाइल रूट, वट दे विल डू, दे विल शो कॉन्ट्रेक्शन. ये रूट्स जो है ये कॉन्ट्रेक्शन शो करेंगे एंड दे विल ब्रिंग बैक टू द, ब्रिंग बैक दिस अंडरग्राउंड स्टेम टू इट्स टू द सॉइल, बिलो द सॉइल सर्फेस, टू द बिलो द सॉइल सर्फेस. ओके, सो इन दिस वे दे हेल्प इन कीपिंग द स्टोरेज स्टेम एट अ प्रॉपर डेप्थ. इनका फंक्शन क्या होता है, दे हेल्प इन कीपिंग द स्टोरेज स्टेम एट अ प्रॉपर डेप्थ. सो दिस इज कॉन्ट्रेक्टाइल रूट विच इज प्रेजेंट इन, लेट्स सी वेयर दे आर प्रेजेंट, सम एग्जाम्पल्स, क्रोकस, फ्रीजिया एंड कैना. नेक्स्ट इज लीफ रूट. लीफ रूट इज प्रेजेंट इन अ वॉटर प्लांट दैट इज द साल्विनिया. साल्विनिया आपने देखा होगा, दिस इज द फोर्थ टाइप, फोर्थ टाइप ऑफ द रूट, दिस इज द फिफ्थ टाइप ऑफ द रूट दैट इज द लीफ रूट. एग्जाम्पल, इट इज प्रेजेंट इन साल्विनिया. साल्विनिया के जो प्लांट होते हैं, वाटर प्लांट है ना, साल्विनिया एज ए वाटर प्लांट, तो इसमें जो क्या होता है, इसके नोड्स होते हैं. सपोज दिस इज द स्टेम ऑफ द साल्विनिया, हर नोड्स पे क्या होता है, तीन लीफ प्रोड्यूस होते हैं. ध्यान देना, ईच नोड, एट ईच नोड दे विल गिव राइज टू द थ्री लीव्स. तीन लीफ प्रोड्यूस होंगे, लेकिन आउट ऑफ दोज थ्री लीव्स वन लीफ विल कन्वर्ट, विल मॉडिफाई इन टू द एडवेंटिशियस रूट. ठीक है, तो एक लीफ जो है इस तरीके से, सपोज दिस इज वन लीफ, दिस इज द अनदर लीफ, एंड द वन लीफ इट विल मॉडिफाई इन टू द एडवेंटिशियस रूट लाइक दिस, राइट. दिस इज वन लीफ, दिस इज द थर्ड लीफ विच शोज द प्रेजेंस ऑफ हेयर, and the third leaf is modified into the, this is the adventitious root. Modification of third leaf, ठीक है, out of the three, ठीक है, तीन leaves, हर node पे तीन leaf produce होंगे. दो leaf तो आप यहां देख रहे हो, these are the normal leaves, these are the normal leaves, right, these two are the normal leaves and this is the third one, third leaf, which is modified into the, in the form of the adventitious root, and they helps in balancing the plant in water surface. What is their function in balancing the plant
इनका रोल क्या होता है, बैलेंसिंग द प्लांट ऑन वॉटर सर्फेस. दिस इज द रोल ऑफ द थर्ड लीफ विच इज मॉडिफाइड इन टू द एडवेंटिशियस रूट. एंड द लास्ट टाइप ऑफ द मॉडिफिकेशन इज रिप्रोडक्टिव एडवेंटिशियस रूट्स. रिप्रोडक्टिव एडवेंटिशियस रूट्स, यहां से इसको हम सेपरेट कर देते हैं. रिप्रोडक्टिव एडवेंटिशियस रूट्स में बेसिकली क्या होता है, देर आर सर्टेन बर्ड्स, एडवेंटिशियस बर्ड्स आर प्रेजेंट ऑन द रूट्स विच हेल्प इन द वेजिटेटिव प्रोपेगेशन. ठीक है, तो यहां पे क्या होगा, दिस रिप्रोडक्टिव दिस एडवेंटिशियस रूट्स दे हेल्प इन द वेजिटेटिव प्रोपेगेशन by birds or which, or you can say by adventitious birds. ठीक है, they are present in asparagus, dahlia. So these are the example of the reproductive adventitious root, and this is all about the modification of the root. Next we will discuss the stem, but before that I will discuss few more points which are related with the roots. Let's discuss some extra points about the roots. There are certain rootless flowering plants where the in some cases roots are totally absent. So there are certain rootless flowering plant. ठीक है, जैसे कि वुल्फिया. वुल्फिया में क्या होता है, इन केस ऑफ वुल्फिया रूट्स आर टोटली एब्सेंट. ठीक है, वुल्फिया जो है इसमें रूट्स टोटली एब्सेंट होंगे. दे आर सर्टेन प्लांट्स लाइक हाइड्रिला एंड सिराटोफिलम जहां पे कि रूट्स आर पुअरली डेवलप्ड. इन केस ऑफ हाइड्रिला एंड सिराटोफिलम रूट्स दे आर पुअरली डेवलप्ड, राइट. बट देर आर सर्टेन प्लांट्स वेयर रूट्स आर वेल डेवलप्ड, फॉर एग्जाम्पल इन लेमना, इन पिस्टिया. दीज आर द एक्वेटिक प्लांट्स वेयर द रूट्स आर वेल डेवलप्ड. ठीक है, हियर रूट्स वेल डेवलप्ड. सो दीज आर सम एक्वेटिक प्लांट्स वेयर इन सम केसेज रूट्स आर टोटली एबसेंट, इन सम केसेज रूट्स आर पोली डेवलप्ड, एंड इन सम केसेज रूट्स आर वेल डेवलप्ड. नाउ रूट हेयर, रूट हेयर की अगर बात करें तो रूट हेयर जो है दे आर एबसेंट इन सर्टेन केसेज, लाइक दे आर टोटली एबसेंट इन एक्वेटिक प्लांट्स, दे आर एबसेंट इन एक्वेटिक प्लांट्स. रूट हेयर जो होते हैं वो एक्वेटिक प्लांट्स में एबसेंट होंगे. दे आर एबसेंट इन माइकोराइजा, माइकोराइजा में दे आर एबसेंट. ठीक है, एंड दे आर ऑल्सो एबसेंट इन एरियल एडवेंटिशियस रूट. दे आर ऑल्सो एबसेंट इन एरियल एडवेंटिशियस रूट. नाउ देर आर सर्टेन प्लांट्स वेयर द प्लांटलेस रूट्स आर प्रेजेंट. प्लांटलेस रूट्स आर प्रेजेंट, इनमें क्या होता है, इन प्लांट्स में जो है रूट्स टोटली एबसेंट होते हैं, रूट्स प्रेजेंट होंगे सॉरी, एंड शूट्स आर टोटली एबसेंट, बट फ्लावर प्रेजेंट होगा. फ्लावर प्रेजेंट होगा, ठीक है, रूट्स प्रेजेंट होंगे, शूट एबसेंट होगा, बट फ्लावर प्रेजेंट होंगे. दे आर प्रेजेंट इन सम केसेस, फॉर एग्जाम्पल इन रेफ्लीसिया, इन आर्सियोथोबियम, ठीक है. सो दीज आर प्लांटलेस रूट्स. रूट्स विल बी प्रेजेंट बट शूट्स विल बी एब्सेंट, बट द फ्लावर्स विल बी प्रेजेंट देयर. सो दीज आर ऑल अबाउट द रूट्स. नेक्स्ट आई विल स्टार्ट विद द स्टेम.